एक समय की बात है, एक सूखे जंगल में एक लोमड़ी और एक कबूतर रहते थे। जंगल में पानी की बहुत कमी थी। एक दिन कबूतर ने आसमान से देखा कि एक छोटा तालाब सूख रहा है। वह लोमड़ी के पास उड़कर आया और बोला, हमें पानी बचाना होगा। दोनों ने मिलकर तालाब के पास पेड़ लगाए और मिट्टी को संवारा। कुछ दिनों बाद बारिश आई, तालाब फिर भर गया। सारे जानवर खुश हो गए। लोमड़ी ने कहा, अगर हम साथ रहें तो हर मुश्किल आसान हो जाती है। तब से कबूतर और लोमड़ी जंगल के सच्चे रक्षक बन गए।